Hi everyone, welcome to Nearpeer.org. I'm assuming that by now you have decided at what course you want to purchase, and now you actually want to take the full benefit of the e-commerce and you want to use your debit card or your credit card to access our courses or any specific module of a particular course. In this video, I'm going to make you go through of all the steps that you need to follow in order to gain the access of our online course on Nearpeer.org. So, for example, now that you are on our website Nearpeer, kisi bhi course mein, for example, you are a chartered accountant and you want to purchase a CA course, aap CA ke section mein jaate ho, yahan par you see a lot of courses and let me just pick one course. So, for example, I say that I want this particular course, AFC, theek hai? I click on AFC, yahan par I see different modules and I want to purchase them. And I want to use my debit card and credit card. So what I'm going to do is, there are two payment methodologies. Ek to ye hota hai purchase from balance, which is very different. Uske liye aapko hame email karni padti hai, manually cash deposit karna padta hai. Payment options ke andar aap dekhte hoge easy pay se hai, ya for example aap bank transfer karte ho. But it will be more convenient for you if you actually use the debit card, credit card or other JazzCash options in order to purchase a course. So for example, we have this other option, jahan par likha hua hai purchase through debit slash credit card using JazzCash. Let me just zoom that out a little. So you see, yahan par likha hua hai purchase through debit credit card bracket JazzCash. So what you are going to do is, aap is wale course ke upar aa gaye ho, ya for example, aap kisi particular module mein chale gaye ho, for example, main is module mein jata hoon, module ke andar bhi exactly ye wala button bana hua hai, purchase through debit slash credit card, JazzCash, theek hai? To main yahan par abhi course ko purchase karne ki koshish karta hoon, theek hai? I go to this main course page, not the module page, and I click purchase through debit credit card, see hai? अब क्या होगा लिखा हुआ you are going to be redirected to Jazz portal, do not close this page. अब आपने ये वाला पेज क्लोज नहीं करना, अब आप एक और टैब के अंदर JazzCash के सिक्योर पेमेंट गेटवे पर चले जाओगे, Nearpeer से रिडायरेक्ट होकर JazzCash के पेमेंट गेटवे पर. यहां पर सारे ऑपरेशंस करने के लिए आपके पास 116 मतलब एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम है जिसके अंदर आपने सारे अपने चीजें करनी है, ठीक है, फॉर द सिक्योरिटी रीजंस. आपके पास यहां पर पेमेंट मेथड के अंदर तीन पेमेंट मेथड्स आ रहे हैं, नंबर 1 मोबाइल अकाउंट, नंबर 2 वाउचर पेमेंट, नंबर 3 डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड. अगर आप JazzCash यूजर हैं, अगर आपके मोबाइल में JazzCash की ऐप पड़ी हुई है, अगर उसके अंदर बैलेंस पड़ा हुआ है, तो बहुत सिंपल है कि आप मोबाइल अकाउंट के ऊपर क्लिक करें, अब यहां पर अपना नंबर एंटर करें और आपके मोबाइल के ऊपर पॉपअप होगा और JazzCash आपसे पूछेगा डू यू विश टू मेक दिस पेमेंट, आप ओके क्लिक करेंगे एंड दैट्स इट. ये वाली विंडो अपने आप बंद हो जाएगी और आप वापस Nearpeer की विंडो पर जाएंगे और वहां पर आपके पास वो वाला कोर्स एक्सेस होगा, ठीक है. दूसरा मेथड हमारे पास क्या है, मैं कहता हूं कि नहीं मुझे ये वाला मेथड नहीं यूज करना, मुझे यूज करना है वाउचर पेमेंट. वाउचर पेमेंट क्या है, वाउचर पेमेंट है, देखते हैं यहां पर लिखा हुआ है प्लीज एंटर योर मोबाइल नंबर. मैं यहां पर अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और मैं कहता हूं पे, सही है. मैंने जैसे ये किया मेरे मोबाइल के ऊपर एक SMS आएगा, ठीक है, और यहां पर सामने क्या लिखा हुआ है, वाउचर पेमेंट इज 180 एटसेट्रा एटसेट्रा, रिव्यू SMS फॉर वाउचर पेमेंट ऑप्शन, और मेरे पास उसी वक्त एक SMS आ जाएगा और SMS के ऊपर ये होगा एग्जैक्टली ये वाला वाउचर नंबर लिखा होगा और लिखा हुआ होगा वाउचर अगेंस्ट योर ऑर्डर 1420 हैज बीन जनरेटेड, ठीक है, गो टू नियरेस्ट JazzCash पॉइंट बाय दिस पर्टिकुलर डेट एंड दिस टाइम, ठीक है, एंड पे 4000 रुपीज. 4000 क्या है, द प्राइस फॉर दिस पर्टिकुलर कोर्स, ठीक है, और सिंपली आप एक JazzCash की शॉप पर जाओगे और JazzCash की शॉप पर जाकर आप उस बंदे को जो भी वहां पर है उसको ये SMS दिखाओगे और आप कहोगे कि मेरे इस SMS, इस वाउचर, इस वाले कोड के अगेंस्ट ये 4000 रुपीज आप कलेक्ट करके JazzCash में डाल दो. वो जैसे ही डालेगा Nearpeer पर ऑटोमेटिकली आप जब घर वापस आओगे अपना अकाउंट खोलोगे आपको नजर आएगा कि आपको वो वाला कोर्स मिल चुका है, ठीक है. और यहां पर फॉर एग्जाम्पल अभी क्या लिखा हुआ है, इन्फॉर्मेशन ऑर्डर इज प्लेस्ड एंड वेटिंग फॉर फाइनेंशियल्स टू बी रिसीव्ड ओवर द काउंटर, मतलब OTC ओवर द काउंटर आप पैसे पे करोगे आपको मिल जाएगा, ठीक है, डन हो गया. थर्ड मेथड डेफिनेटली सिंपलेस्ट, क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड. आई सिंपली गो टू दिस डेबिट कार्ड, आई क्लिक दिस बटन JazzCash वाला, यहां पर वो पूछ रहा है पेमेंट मेथड, मैं देखता हूं डेबिट कार्ड एंड क्रेडिट कार्ड जो थर्ड ऑप्शन है, मैं इस पर क्लिक करता हूं, वो मुझसे मेरा कार्ड नंबर मांग रहा है, मेरा सेल फोन नंबर, मेरा CVV कोड जो आपके क्रेडिट कार्ड के पीछे लिखा हुआ होता है,
एक्सपायरी डेट जो कि आपके क्रेडिट कार्ड के फ्रंट के ऊपर जहां पर आपका क्रेडिट कार्ड नंबर लिखा हुआ है उसी के नीचे आपकी एक्सपायरी डेट भी लिखी हुई होती है, ठीक है। आप वो एंटर करोगे और आप सिंपली पे पे क्लिक करोगे, आपको आपके कोर्स का एक्सेस मिल जाएगा। इसके अंदर ख्याल रखने वाली बात यह है कि अगर आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड यूजर हैं पाकिस्तान के अंदर, नॉर्मली ये होता है कि आपका डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए एक्टिवेटेड नहीं होता। आपको स्पेशली बैंक कॉल करनी पड़ती है, उनको आपने अपनी डिटेल्स देनी होती है और उनको रिक्वेस्ट करनी होती है कि आप फॉर एग्जाम्पल 5 आवर्स, 12 आवर्स या 24 आवर्स के लिए वो आपका कोड खोल दें, आपका कार्ड खोल दें फॉर द ऑनलाइन परचेजेस। जब वो खोल लेते हैं उसके बाद आप अपने कार्ड को यहां पर यूज करेंगे तो इट विल डेफिनेटली वर्क, अदरवाइज JazzCash वोंट एक्सेप्ट योर कार्ड बिकॉज आपके बैंक ने परमिशन नहीं दी हुई। और अगर आप इंटरनेशनल यूजर हैं तो डेफिनेटली अगर आप फ्रीक्वेंटली अगर ऑनलाइन परचेजेस करते हैं तो दैट मीन्स कि आपका कार्ड नॉर्मली ओपन नहीं होता, तो आप सिंपली अपने कार्ड की डिटेल्स यहां पर डालें, सिक्योर गेटवे है, आप पे करें, आप डायरेक्ट Nearpeer की वेबसाइट के ऊपर आएंगे और आप नोट करेंगे कि आपको आपके कोर्स का एक्सेस मिल चुका है। दैट इज अ वेरी सिंपल प्रोसेस। आई होप दैट दिस वीडियो विल हेल्प यू गेनिंग द एक्सेस ऑफ द कोर्सेस। थैंक यू सो मच।